તો વિદ્યાર્થી મિત્રો જે આપણી નવી આવૃત્તિ છે કે જેની અંદર એકસાથે બધા જ વિષયો આપવામાં આવેલા છે બરાબર તો એની અંદર જે આપણે ખાસ જોઈએ તો બીજું એકા આપ્યું છે ઈદગા તો એનું આપણે સરસ મજાનું સોલ્યુશન જોવાના છીએ જે પેજ નંબર આપણે ટ્વેન્ટી વન ઉપર આપેલું છે બરાબર તો વિદ્યાર્થી મિત્રો ઘણા છે એ નવી આવૃત્તિને ધ્યાન નથી આપતા પણ મિત્રો અમુક અમુક સવાલ બદલાયેલા છે બરાબર જે તમને આમાં સોલ્યુશન સ્વરૂપે મળી જશે પ્રશ્ન પરિચ્છેદ કોઈ ગયે પ્રશ્નો લીખીએ એટલે કે તમને અહીં સરસ મજાનો પેરેગ્રાફ આપવામાં આવેલો વાંચવાનો છે દક્ષિણ ભારત મેચ દક્ષિણ ભારત મેનાયે વાળે કૃષિ પર્વો મેં કા વિશેષ મહત્વ હૈ પોંગલ પર્વ કે લીધે કોણ વિધાન ગલત હૈ દિન ચંદ્ર કે અર્ચના કી જાતી હૈ વિધાન ગલત હૈ परिच्छेद का उचित शीर्षक चुनिए पोंगल का महत्व समानार्थी शब्द की गलत जोड़ पहचानिए देवता पर विरोधी जोड़ दानविरो उत्तर दक्षिण अवसर आफत प्रश्न दो विकल्प के सामने बॉक्स में का निशान कीजिए सही वर्तनी पहचानिए भातुत्व किसने बुलाया था इस निगोड़ी युद्ध को वाक्य कौन कहता है अमीना વિદ્યાર્થી મિત્રો આવી રીતે તમારે સ્વ અધ્યયન તમામ વિષયના તમારે વિડીયો જોવા હોય બરાબર એની પીડીએફ મેળવી હોય અથવા તમારે ગુજરાતી વિષય ધારા મેડમ દ્વારા વિજ્ઞાન છે દ્વારા ગણિત સૌથી વધારે તકલીફો જય સર દ્વારા ઇંગ્લિશ નીલમ મેડમ દ્વારા સામાજિક વિજ્ઞાન પરિસર દ્વારા આ બધાના વિડીયો જોવા હોય તો આપણી વેદ ડિજિટલ એજ્યુકેશન નામની એપ્લિકેશન ગુગલ પ્લે સ્ટોર ઉપર જય કે જ્યાંથી તમે ગેમ ડાઉનલોડ કરો છો તો ત્યાં જઈને ડાઉનલોડ કરો બરાબર જેમાં નીચે મુજબની તમામ માહિતી મળશે જેમાં બધા જ વિષયના પાઠ્યપુસ્તકના પ્રકરણની સમજૂતીના વિડીયો તમને પ્રાપ્ત થશે સ્વાધ્યાય અભ્યાસની સમજૂતીના તમામ વિષયના વિડીયો પ્લસ પીડીએફ મળશે વિષય પ્રમાણેનું મટિરિયલ મળશે બરાબર પરીક્ષા માટે ઉપયોગી અસાઇનમેન્ટ પીડીએ પરીક્ષાના પેપરો જુદા જુદા જિલ્લા પ્રમાણે એકમ કસોટીની સમજૂતીના વિડીયો સ્વ અધ્યયન પોથીની સમજૂતીના વિડીયો આ બધું તમને મળવાનું છે ચલો ડાઉનલોડ થઈ ગઈ ઓપન કરશો એટલા પેજમાં તમારા મમ્મી પપ્પાના મોબાઈલ નંબર નાખી સેન્ડ ઓટીપી કરો ચાર આંકડાનો ઓટીપી નાખશો એટલે પેજમાં પેડ કોર્સમાં તમારા ધોરણમાં જઈને પીડીએફ મેળવી લો એક્ઝામ પેપરમાં જઈને પેપરો મેળવી લો બરાબર અને થી માં બારમાં થી બાર ધોરણના વિડીયોમાં તમારું ધોરણ પસંદ કરી વિષય પ્રમાણે વિડીયો મેળવો અથવા શાળા મિત્રમાં ધોરણમાં ધોરણ પસંદ કરી વિષય પ્રમાણે પાઠ વાઇઝ વેટ ડિજિટલના વિડીયો મેળવી શકો છો चारे की सामग्री जो पानी में सान कर पशुओं को खिलाई जाती है सानी सुरलोक सिधारना मुहावरे का सही अर्थ पहचानिए मर जाना जब शब्द का सही अर्थ पहचानिए धीरज, पहचानिएश्न बेब सही विकल्प चुनकर रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए ईद के दिन मुसलमान लोग ईदगाह जाते हैं महमूद ने सिपाही खरीदा मोहसिन को भिस्ती पसंद आया नूरे को वकील से प्रेम है हामिद ने चिमटा खरीदा प्रश्न बेक निम्नलिखित वाक्य कौन किसे कहता है वह लिखिए तुम डरना नहीं अम्मा मैं सबसे पहले जाऊंगा हामिद दादी से से कहता है मेरी खंजरी से बदलोगे सम्मी हामिद से कहता है यह चिमटा क्यों लगाया बुद्धू मोहसिन ने हामिद से कहा तो यह चिमटा कोई खिलौना है मोहम्मद हामिद से कहता है मैंने मोल लिया है हामिद अमीना से कहता है प्रश्न तरण अ प्रश्नों के उत्तर संक्षेप में लिखिए गांव में सभी लोग क्यों खुश थे तो रमजान के पूरे तीस रोजों के बाद आज ईद आई है इसलिए गांव में सभी लोग खुश थे हामिद लोहे की दुकान पर क्यों रुक गया तो लोहे की दुकान पर कई चिमटे रखे हुए थे जिन्हें देखकर हामिद को अपनी दादी के पास चिमटा न होने का ख्याल आया चिमटा खरीदने के विचार से हामिद लोहे की दुकान पर रुक गया रोजे के दिन मुसलमान क्या करते हैं तो सूर्योदय से सूर्यास्त तक कुछ भी न खाने पीने को अर्थात उपवास को रोजा कहते हैं। रोजा मुसलमानों का एक मजहबी फर्ज है दुकानों में कौन कौन से खिलौने मिल रहे थे तो दुकानों में सिपाही गुजरिया राजा वकील भिस्ती धोबीन आदि मिट्टी के खिलौने मिल रहे थे प्रश्न तरण प्रश्नों के उत्तर लिखिए गांव में हलचल क्यों मची थी तो रमजान के पूरे दिस तीस रोजों के बाद आज ईद आई है ईदगाह जाने की तैयारियां हो रही है इसलिए गांव में हलचल मची थी ईद के दिन बच्चे क्यों खुश थे तो बच्चों की जेब में कुबेर का धन भरा हुआ था और यह धन से बच्चे खिलौना मिठाइया और गेंद खरीदना चाहते थे इसलिए बच्चे खुश थे हामिद ने चिमटा ही क्यों खरीदा तो हामिद को लोहे की दुकान पर चिमटा देखकर ख्याल आया कि दादी के पास चिमटा नहीं है तवे से रोटियां उतारते समय उसकी उंगलियां जल जाती है चिमटा ले जाने पर वे जरूर प्रसन्न होगी चिमटा होने पर उसकी उंगलियां नहीं जलेगी और घर में एक काम की चीज भी हो जाएगी खिलौने और मिठाईया खरीदने में तो पैसों की बर्बादी ही है ऐसा सोचकर हामिद ने और कोई चीज न खरीद कर चिमटा ही खरीदा अमीना की आंखों में आंसू क्यों आ गए तो हामिद ईदगाह से चिमटा लाया था यह देखकर अमीना की आंखों में आंसू आ गए नूर ने वकील का अंत कैसे हुआ तो नूरे के वकील का अंत पंखे की हवा या पंखे की चोट से हुआ मेरा प्रिय त्योहार इस विषय पर निबंध लिखिए मेरा प्रिय त्योहार होली तो फाल्गुन मास की पूर्णिमा को यह त्योहार मनाया जाता है होली के साथ अनेक कथाएं जुड़ी है होली मनाने के एक रात पहले होली को जलाया जाता है इसके पीछे एक लोकप्रिय पौराणिक कथा है भक्त प्रहलाद के पिता हरणीय कश्यप स्वयं को भगवान मानते थे वह विष्णु के विरोधी थे जबकि प्रहलाद विष्णु भक्त थे उन्होंने प्रहलाद को विष्णु भक्ति करने से रोका जब वह नहीं माने तो उन्होंने प्रहलाद को मारने का प्रयास किया प्रहलाद के पिता ने आखिर अपनी बहन होलिका से मदद मांगी होलिका को में न जलने का वरदान प्राप्त था होलिका अपने भाई की सहायता करने के लिए तैयार हो गई होलिका प्रहलाद को लेकर चिता में जा बैठी परंतु विष्णु की कृपा से प्रहलाद सुरक्षित रहे और होलिका जलकर भस्म हो गई भक्त प्रहलाद के पिता हरणय कश्यप स्वयं को भगवान मानते थे वह विष्णु की विरोधी थी जबकि प्रहलाद विष्णु भक्त थे उन्होंने प्रहलाद को विष्णु भक्ति करने से रोका बरबर तो मानने का प्रयास किया मित्रों टाइप आई गये बराबर तो अः जो लिया सहायता करने के लिए तैयार थे होलिका प्रहलाद को लेकर चिता में जा बैठी परंतु विष्णु की कृपा से प्रहलाद सुरक्षित रहे और होलिका जलकर भस्म हो गई यह कथा इस बात का संकेत करती है कि बुराई पर अच्छाई की जीत अवश्य होती है आज भी पूर्णिमा को होली जलाते हैं और अगले दिन सब लोग एक दूसरे पर गुलाल अबिल और तरह तरह के रंग डालते हैं। यह त्योहार रंगों का त्योहार है बराबर आगे जो विद्यार्थी मित्रों अपूर्ण कहानी को पूर्ण कीजिए और योग्य शीर्षक दीजिए शीर्षक एक मुसाफिर का संघर्ष बराबर तो तुम्हारे योग्य शीर्षक इन्हें अपवा तो लिया मित्रों आपका जहाज तूफान में फंस जाता है और हवा के वेग से बहता बहता एक अनजान पर पहुंच जाता है वह दीप सुनसान और प्राणी रहित लगता है परंतु जैसे जैसे रात बढ़ती है आप सब स्वयं को अनजान लोगों से घिरा हुआ पाते हैं फिर क्या हुआ होगा पहले तो उन लोगों ने मुझे रस्सी से बांध दिया मुझे बहुत प्यास और भूख लगी थी लेकिन वह लोग न मेरी भाषा समझ रहे थे न मैं उनकी भाषा समझ रहा था फिर मैं इशारों से उसे समझाने में कामयाब रहा फिर उन्होंने मेरे खाने पीने का इंतजाम किया फिर मुझे अच्छा महसूस हुआ मैं उन्हें कोई हानि नहीं पहुंचाऊंगा यह आश्वासन देने के बाद उन्होंने मेरी रस्सी खोल दी एक दो दिन में वहां पर रहा फिर उन्होंने मेरे घर जाने का इंतजाम कर दिया और दो दिनों के बाद मैं अपने घर पहुंच गया मित्रों एक मूवी छे जंतरम मंतरम અથવા તો બુલી યાત્રા એવો એક પાઠ હતો બરાબર તો એના પરથી આ બધું આપેલું છે આગળ જોઈએ આ કોષ્ટકમાંથી તમારે સમાનાર્થી શબ્દો પોતીને લખવાના છે અને બોક્સ કરવાનું છે કોષ ખજાના પછી વાક્ય પ્રયોગ રાજા કે મહેલ મેં ઢેર સારા ખજાના થા પૃથક અલગ અમે અલગ વ્યક્તિઓ કા પરિચય કરના ચાહીએ લડી માલા મીરા કે ગલે મેં માલા થઈ નિગોડી અનાથ અનાથ બચ્ચોને દો દિનસે કુછ નહીં ખાયા સરળ આસાન मुश्किल काम को आसान मेहनत से किया जाता है चलो विलोम विरोधी शब्द वाक्य में प्रयोग कीजिए शाम शाम मैं के समय मंदिर जाता हूँ गर्मी में दोपहर के समय उष्णता बढ़ जाती है संभव असंभव संभव असंभव कोई कार्य असंभव नहीं होता है स्नेह द्रुणा कभी किसी से प्रति हमें द्रुणा नहीं होनी चाहिए समझ ना समझ बिच्छू ना समझता प्रश्न छ क मुहावरे का अर्थ लिखकर वाक्य में प्रयोग कीजिए दिल कचोटना दिल में दुख होना बेटे की बुरी हालत देखकर माँ का दिल कचोट रहा है बेड़ा पार लगाना संकट से बचना भगवानी गरीबों का बेड़ा पार लगा, लग, लगाता है गले मिलना प्रेम से भेटना नए वर्ष के पहले दिन सगे संबंधी एक दूसरे के गले मिलते हैं दिल बैठ जाना हताशा या निराश होना साड़ी कीमत सुनकर राधा का दिल बैठ गया बाल बांका न होना जरा भी नुकसान न होना ने गोलियां चलाई थी पर किसी का बाल बांका न हुआ प्रश्न सात ऐसा क्यों कहां होगा किसने बुलाया था इस ईद को तो हामिद के पाँव में जूते नहीं थे सिर पर एक पुरानी टोपी है जिसका गोटा काला पड़ गया था अभागिन अमीना अपनी कोठरी में बैठी रो रही थी ईद का दिन था और उसके घर में दाना नहीं था इस अंकार और निराशा में वह डूबी जा रही थी इसलिए वह मन ही मन सोचती थी कि किसने बुलाया था इस निगोड़ी ईद को मानो भातृत्व का एक सूत्र समस्त आत्माओं को एक कड़ी में पिरोए हुए है ईदगाह में रोजेदारों की पंक्तियां एक के पीछे एक न जाने कहां तक चली गई है यहां कोई धन और पद नहीं दिखता इन ग्रामीणों ने भी वजू किया और पिछली पंक्ति में खड़े हो गए हजारों सिर एक साथ सिजदे में झुक जाते हैं फिर सब एक साथ खड़े हो जाते हैं इसलिए कहा जाता है कि भातृत्व का एक सूत्र समस्त आत्माओं को एक कड़ी में पिरोए हुए है सम्मी ने कहा मेरी खंजरी से बदलोगे दो आने की है हमिद अपने चिमटे की प्रशंसा करते हुए कहता है कि अभी कंधे पर रखा बंदूक हो गई हाथ में ले लिया फकीरों का चिमटा हो गया चाहो तो इससे मंजीरे का काम ले सकता हूँ एक चिमटा जमा दू तो तुम लोगों के सारे खिलौने की जान निकल जाए तुम्हारे खिलौने कितना ही जोर लगाए मेरे चिमटे का बाल भी बांका नहीं कर सकते बहादुर शेर है मेरा चिमटा ये सुनकर सम्मी प्रभावित होकर बोला मेरी खंजरी से बदलोगे दो आने की है अपनी अपनी जेबों में कुबेर का धन भरा हुआ है ईद का त्योहार था गांव के सभी लोग बहुत खुश थे और ईदगाह जाने की तैयारी कर रहे थे गांव के बुजुर्गों ने अपने बच्चों को बहुत सारी मिठाइयां और खिलौने खरीदने के लिए धन दिया था इसलिए ऐसा किया होगा કે જેબો મેર ધન હે તો વિદ્યાર્થી મિત્રો આ રીતે સરસ મજાની પોથી છે મજા વિડીયો પીડીએફ હોય કે પછી અન્ય તમારે વિડિયોઝ જોવા હોય પાઠની સમજૂતીના વિડીયો જોવા હોય કોઈ પણ વિષયના તો આપણી વેદ ડિજિટલ એજ્યુકેશન નામની એપ્લિકેશન અત્યારે જ ડાઉનલોડ કરી કારણ કે લાખો વિદ્યાર્થી મિત્રો યુઝ કરી રહ્યા છે તો તમે પણ યુઝ કરો તો અહીં સુધી રાખીએ અસ્તુ જય હિન્દ જય ભારત